न्यूज चैनल आपने अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द ही सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू वेरी मच <laughs> 何

अंदर अंदर चलो, अंदर चलो अंदर जगा को वो तो क्योंकि ये जो मैं भी 24 घंटे गांव के तरफ घूमते रहता हर समाज के अंदर घूमते रहता जब वो हज को जाते हैं तीन चार पांच ट्रेनिंग को जाते हैं हैं सब बातें करते क्या तकलीफ होती है उनको जाने को रुकने को तब ये पूरे मराठवाड़े के इसमें अपने औरंगाबाद शहर के अंदर जब ये कमेटी हुई तो ये बहुत बहुत जबरदस्त बिल्डिंग बनी कोई भी आके यहाँ रह सकता है मैं सब पूरी बिल्डिंग देखा मैंने पहले आके जो पार्किंग की व्यवस्था अलग है लेडीज के लिए स्पेशल तुम्हारा यू, यू, यू. लेडीज के लिए स्पेशल ये बनाया जो अपना मस्जिद बनाया जेंट्स के लिए अलग बनाया हर चीज एकदम जबरदस्त बनी हुई है बहुत काम की रहने वाली उसमें कोई शक नहीं साहब जो बोल रहे थे सत्कार कैसा तो उनका कहना था कि भाई पहले अपन काय के लिए आए हुए क्या, क्या करा उसके बाद में सत्कार करो इसलिए ऐसा बोलने का चाह रहे थे तो सत्कार स्टार्ट को कर दिया इसलिए उनका उनको ये लगा और मैं एक ही बात कहता हूँ मैं तो कन्नड़ मंत्राल संघ से हूँ एक ही मेरे को वहां पर हर समाज के अंदर घूमता हूँ उन्होंने एक ही सिकाया मेरे को आयनात के साथ चलो या कायनात के साथ चलो आयनात के साथ चलो या कायनात के साथ चलो चलना है तो सारे जहां के साथ चलो और एक दिल से सच्ची दिल से आदमी दिन साल साल में साल हो जाता उसका चल ऊपर जिंदगी में कैसा कैसा जगना चाहिए चाहिए हर हर जात से अच्छा समाज अच्छा अपने लेट के होना हुआ अब्दुल सत्तार साहब तो काम कर रहे सभी और कुछ काम होते रहने को मैं दो शब्द खत्म कर रहा हूँ बहुत बहुत शुक्रिया लोकप्रिय मंत्री हरिभाऊजी बागडे साहेब त्याच बरोबर या जिल्ह्याचे खासदार श्री भाई त्याचबरोबर कन्नडचे नगर आमदार राजपूत साहेब त्याचबरोबर हज कमिटीचे नागपूर मुंबई या भागातून आलेले सर्व त्यांचे अध्यक्ष आणि या ठिकाणी मी महाराष्ट्र गव्हर्नमेंटचे सत्तारवाहीचा भाईचा मनापासून धन्यवाद देतो की आपण या ठिकाणी फार दिवसापासून वंदे मंत्र हॉल झाला पण आज हाऊसचं उद्घाटन लवकर होत नव्हतं ते लवकर करण्यासाठी सुद्धा प्रयत्न करत होते पण त्या झाला था आणि आज खर सांगतो आमच्या मराठवाड्यातील सर्व मुस्लिम बांधवांना हा आज आनंद घेत्यासाठी तुम्हाला शुभेच्छा देतो माझी विनंती आहे नुसतं सत्तार साहेबांना की ज्या दिवशी आपलं हा जहाजचं काम संपल्यानंतर त्यावेळी तो रिकामा राहील त्यावेळेस आपण आपल्या समाजाचे चांगलं शिकणाऱ्या मुलांसाठी ती जागा त्यांना दिली तर मला वाटतं त्यांचं शिक्षण सुद्धा ता एक चांगलं होऊ शकतं कारण की आपलं संपल्यानंतर कोणी बघणार म्हणून त्या ठिकाणी मुलांना चांगल्या शिक्षणासाठी आपण ही जागा दिली आणि मला वाटतं जी कमिटी नेमली त्या कमिटीच्या अंडर मध्ये चांगल्या पद्धतीने चालवता येईल असं मला वाटतं आपल्याला सर्वांना मराठवाड्याच्या आमच्या सर्व मुस्लिम बांधवांना मनापासून हार्दिक शुभेच्छा देतो धन्यवाद जय हिंद जय महाराष्ट्र पार्किंगची व्यवस्था आहे टेरिस गार्डन आहे प्रेयर हॉल है और जहां पे आप बैठे हो इस तरह का एक ऑडिटोरियम भी यहां पे मौजूद है औरंगाबाद पॉइंट और नागपुर और मुंबई ऐसे तीन इम्बारकेशन पॉइंट हमारे महाराष्ट्र में आते हैं औरंगाबाद से जाने वाले जो हाजी होते हैं कई सालों से अगर हम पिछले पांच साल का अगर जायजा लें तो लगातार औरंगाबाद इलाके से जिसमें मराठवाड़ा का इलाका आता है उसमें अहमदनगर डिस्ट्रिक्ट भी हमारे औरंगाबाद हजार एक सौ बासठ फाइव थाउजेंड वन सिक्सटी टू हजियो का लॉटरी में नंबर लगा हुआ है तो जिससे आप लोगों को समझ में आएगा कि ये इलाके से कितनी बड़ी संख्या से लोग हज के लिए जाने वाले हैं एम्बार्केशन पॉइंट से जाने का वो मसला कुछ अलग है लेकिन फिर भी अब ये लोगों का जो ट्रेनिंग होगा तो इतने पाँच हज़ार लोगों का ट्रेनिंग यहाँ से किया जाएगा अब तक हमारी जो भी ट्रेनिंग चलती थी एक मदरसा काशीपुर ओलूम ये लोगों ने हमारे को कई दिनों से बहुत अच्छी तरह से उन्होंने हमें हज कमेटी को सहकार किया लेकिन आज हमारी खुद की एक इमारत यहाँ पे आ गई है ये मैं मिनिस्टर साहब का तो खास तौर से धन्यवाद दूंगा क्योंकि उनकी वजह से ही आज एक प्रोग्राम देखने के लिए मिल रहा है और हमारी खुद की यहाँ पे एक बिल्डिंग आई है ऑडिटोरियम आया है तो इसके बाद का जो भी ट्रेनिंग होगा हमारे हाजियों के लिए बहुत अच्छे से होगा हमारे जो हेल्थ का कैंप लगेगा उसके लिए भी जगह है और ये हज हाउस का इस्तेमाल और भी हमारे अलग अलग तरीके से हमें करने को मिल सकता है मैं इससे ज्यादा बोलना नहीं चाहूंगा क्योंकि इसके बाद बहुत बड़े बड़े लोग यहाँ पे आपके बाद अपने आएंगे मैं आप सबका महाराष्ट्र स्टेट हज कमेटी की तरफ से और गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र की तरफ से बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कितना अजीम और शान इमारत आज हज हाउस के यहाँ पर इब्तदा होने जा रही है ऐसे अब्दुल सत्तार साहब हमारे बड़े भाई इम्तियाज जलील साहब और आमदार दोस्तों और साथियों कहते हैं ना सबर का फल मीठा होता है 2011-14 में इसकी शुरुआत हुई थी लेकिन आज 24 में इसका एक्चुअल हम लोगों के इस्तेमाल में आ रही है मैं समझता हूँ इसके लिए आप तमाम औरंगाबाद के शहरियाने का मैं तय दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और आप सबको मुबारकबाद देता हूँ वक्त की बहुत कमी है हमको सब लोगों का भाषण सुनना है मैं श्री अब्दुल सत्तार साहब जब से अकलीती मंत्री बने हैं एक नई रोशनी आई है और जिस तेजी से वो काम कर रहे हैं तो मैं अब्दुल सत्तार साहब से गुजारिश करता हूँ कि जिस तरह से आज हज हाउस के बिल्डिंग की ओपनिंग हुई इन ताला अगर आपकी कोशिश रही तो अगले महीने औरंगाबाद में वक्त बैठ कर भी नया ऑफिस शुरू हो एम की बिल्डिंग में होना चाहिए ये आपसे गुजारिश करता हूँ और जो तरह से आप काम कर रहे हैं साहब मुझे कोई शक नहीं और आपने अगर दिल पे ले लिया तो एक महीना दूर की बात है आप दिन में भी कर सकते इतना यकीन मुझे बस इतना ही कहता हूं और अपनी बात खत्म करता हूं फिर से आप तो तमाम लोगों को मुबारकबाद देते हो अपनी बात खत्म करता हूँ वालेकुम ये जो मार्टी के बारे में जो बताए ये बहुत बड़ा काम है एक बार अगर हमने इसका कानून बना के जी निकाल दिए और एक बार वो सर्कुलर में आ गया तो सारी चीजें करने के लिए मेरे पास भी आने की जरूरत नहीं वो कमेटी जैसे जैसे सिफारिश करेंगी वैसा वैसा माइनॉरिटी का डिपार्टमेंट चलेगा ये मुख्यमंत्री एक शिंदे साहब ने और देवेंद्र जी ने और अजीत दादा ने मुझे मंजूरी दी मैं उनका भी तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ ताकि देखो ये सरकार हिंदुत्ववादी है मैं बता रहा आपको लेकिन मुसलमानों को भी न्याय और इंसाफ देने में कम नहीं है इसके लिए तुम्हें गाली बजाना चाहिए डाली नहीं देना चाहिए गाली भी बजाना चाहिए ठीक है बाद में जाके तुमको जो बोलेंगे वो तुम सोचो मेरा उसके बारे में भी कुछ नहीं है और मैं जब यहाँ बैठा हूँ तो प्रदीप जायसवाल के ही जय जयकार करूंगा क्योंकि प्रदीप जायसवाल के वोट पे मैं मंत्री बनाऊ सरकार नाना हमारे भाई बड़े भाई है, 105 एक सौ एक सौ पांच है, है लेकिन जो ऑपरेशन हमने किए हमने लोग हमको बोले आके बताओ ऐसा कर देंगे वैसा कर देंगे बोले छोड़ रहे कोई कुछ नहीं करता क्या हमको के उल्लू और फिर अदृश्य परिस्थिति में हमारे संगत बड़े बड़े चट्टान लगे थे है तो। अरे असलम कमिश्नर साहब मैं मुसलमान हूँ मुझे दाढ़ी नहीं है इनको दाढ़ी है एक सच्चा दोस्त अच्छा दोस्त कमिश्नर साहब दोनों कमिश्नर आ गया पहले पुलिस कमिश्नर आए अब म्यूनसिपल कमिश्नर आए रेवेन्यू कमिश्नर नहीं आए लेकिन उनके कलेक्टर आए थे हमारे पास क्या माइनॉरिटी है ना यार सोच का अंदाज माइनॉरिटी जैसे रहता है लेकिन आपको उसको मेजोरिटी में बनाना है आपके पास बहुत बड़ी ताकत है इस शहर के अंदर बड़ा पॉपुलेशन है से मुझे तो आपको बोलना था लेकिन आप गैर थे गैर वाले को बोलता नहीं मैं <laughs> तो आपके ऊपर जिम्मेदारी है कि माइनॉरिटी डिपार्टमेंट का एक प्रपोजल हमको बनाना है उसके साथ आपको और एक बात करना है मैं इधर गया था वो अग्रवाल समाज मारोड़ी समाज के कौन सा तो देवस्थान है यस yes. कैसी है कि वहां जो की एक्सपायर हो गई तो उसको गाड़ने के लिए बहुत तकलीफ होती है कलेक्टर को प्रपोजल दिया है लेकिन चलाने का आपको हामी पत्र देना होगा ताकि वो विद्युत वो एक मुझू करना है क्योंकि मुसलमानों के साथ हिंदू भाइयों की भी आत्मा परमात्मा उसको जुड़ी है गाय होगा जानवर होगा उसको बाहर डालने के बाद में उसकी बहुत बेअदी होती है जानवर खाए तक इतना फेंके तक उसकी, उसकी बोए तो उसके लिए वहाँ हम जब भी देंगे आपको की भी होंगे अंदाजे आप देखिए गुरु गणेश नगर में बाजू में दोनों को वो काम करना है मैं वहां जाके आया सारे मारवाड़ी समाज के लोगों ने मुझे निवेदन दिया उसको जितने पैसे लगेंगे हम देंगे चलाने का काम आपको करना तो कभी प्रस्ताव मिल जाएगा कमिश्नर साहब एक आठ दिन में अगले जुम्मे ऐसा है जुम्मे को जुम्मा रविशंकर साहब एक दिलदार दोस्त है वो कलेक्टर थे भाई हर बार उनके संगत हमारा अलग अलग मुकाम पे उनसे मुलाकात हुई लेकिन इस शहर के लिए अपनों को वो भी बनाना है मैं आपको यहाँ एक सौ करोड़ रुपए का एक हॉस्टल बनाने का भी प्रपोजल आपको देना है उस जमीन के लिए और वहाँ मैं केंद्र सरकार से हमारे पास एक योजना है केंद्र की सिल्लोड़ में पहले ले लिया <laughs> चलो या, यार या होना चाहिए? ये बड़ा है बड़ा शहर मैंने बताया था कमिश्नर कमिश्नर साहब साहब को तो वो का जो केंद्र सरकार का पैसा है हमारे पास उसको खर्चा करना है इसलिए आप सौ कोटी रुपए का अभी हमारी बात हुई प्रदीप जी बोले कि यहाँ स्कूल चालू करो बोले यहाँ नहीं नारेगा वो जो बड़ा अपना है सत्तर एकड़ जमीन है माटकी में माटकी है वो अच्छा है वहाँ का मैं देखा तो वहाँ यही साल हमको वहाँ काम चालू करना है ताकि इन लोगों को भी लगना है कि सिर्फ सत्तार सिर्फ <laughs> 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 तो कमिश्नर साहब का सत्कार हमारे काजी साहब करो कमिश्नर साहब का सत्कार करेंगे और उसके बाद में मैं अभी मेरा चालू है अभी और दो मिनट लेने वाला है <laughs> अरे

आणि व्यासपीठावर उपस्थित असलेले सर्वच मान्य मान्यवर मला काही जुन्या गोष्टी आठवतात शेजारी एकोणीसशे शहाऐंशी साली राष्ट्रपती ज्ञानी जयसिंग यांच्या हस्ते झालेलं होत एकोणीसशे शहाऐंशी ला आता त्याला चाळीस वर्ष होतात त्याचबरोबर म्हणजे हाऊस हाऊस बाजूला व्हावं या दृष्टीने खूप प्रयत्न चालू होते पण त्याला काही पाच दहा वर्षापूर्वी त्याला यश प्राप्त झालं आणि अतिशय उत्तम असं एक हा धौस या माठवाड्यातल्या जनतेसाठी या संभाजीनगर शहरामध्ये प्राप्त झालं आणि त्याच्यासाठी सत्तार साहेबांनी आणि अन्य सगळ्यांनी प्रयत्न केले बरं आणखी एक गोष्ट आठवत की मुंबईचा हा धौस बांधून बरेच वर्ष पडलं होतं त्याच उद्घाटन होत नव्हतं कारण त्याच्या पुढे एक कोणीतरी दुकानदार होता का हॉटेल वाला होता तो जागा देत नव्हता आणि म्हणून बरेच वर्ष ते पडून होत ज्याला तिथे सरकार होत मनोहर जोशी आमचे मुख्यमंत्री होते गोपीनंद मुंडे उपमुख्यमंत्री होते गृहमंत्री होते आणि मंत्रिमंडळात हा विषय आला होता मंत्री होतो आणि मग ते हा जाऊ मोकळ केलं पाहिजे त्याचं उद्घाटन झालं पाहिजे लोकांना त्याची व्यवस्था झाली पाहिजे आणि मग मुंडे साहेबांनी त्याने त्या हॉटेलवाल्याला बोलून काय तोडगा काढला काय झालं कुठे आणखी जागा दिली माहीत नाही परंतु त्याला ते संपलं प्रकरण आणि अनेक वर्ष जे जा हा जाऊ बांधून पूर्ण होत पण उद्घाटन झालं नव्हतं तोही मुद्दा मंत्रिमंडळ चर्चेत आल्यामुळे मला आठवतो आता आज यात्रेला लोक जातात आपल्या मराठवाड्यातूनच मोठ्या प्रमाणात संख्या आणि त्याला थोडी सबसिडी पण पण केंद्र सरकार त्याच्याशिवाय देखील ती देऊन सुद्धा काही गरीब माणसं जे आहेत ते ते जाऊ शकत नाही त्यांच्यावर तेवढा पैसा नाही मला असं वाटत कि याचा पण विचार झाला पाहिजे कि गरीबातला गरीब शेतात काम करतो तो मजुरीने काम करतो त्याची पण आयुष्यातली एखादी इच्छा असते की आपल्याला पण जायला मिळालं पाहिजे आणि म्हणून त्याच्यासाठी एखादा वेगळा निधी आज याच्या मार्फत जर निर्माण केला तर मला वाटतं गरीबातल्या माणसाला आणि ते आवश्यक आहे आता आमचे मित्र जयस्वालने म्हटलं की इथे शिक्षणाची सोय केली पाहिजे सगळ्या ठिकाणी शिक्षणाची सोय आहे पण आपण शिक्षण घेतलं पाहिजे सगळ्या ठिकाणी सोय आहे पण शिक्षणाकडे कमी वाढला जातो मला आठवत अटल बिहारी वाजपेयीनी त्या काळामध्ये उर्दू शिक्षकाची भरती करा देशभरामध्ये अशा प्रकारचं वक्तव्य केलं होतं आणि व्यवस्था केली होती की उर्दू का होईना पण शिक्षण घ्या कोणत्या भाषेत घ्या पण शिक्षण घ्या शिक्षण घेतलेला माणूस हा राहणार नाही डोक्यामध्ये जे काही अनेक पुस्तकं वाचाल हे वाचायला त्याला एक समाजाशी कसं वागायचं राष्ट्रासंबंधी कसं वागायचं याचं सगळं ज्ञान येऊ शकतं चा शिकलेलं माणसाला आणि म्हणून शिक्षण घेतलं पाहिजे साहेबांनी कॉलेज काढले मला अर्थ आता कृषी कॉलेज काढणारे आणखी एखादा मेडिकल कॉलेज काढतील काही करू शकतात ते त्यामुळे <laughs> आणि म्हणून मी या ठिकाणी त्यांनी उद्घाटन केलं तर शुभेच्छा देतो या मधून निश्चितपणे चांगल्या लोकांना आदला जाण्याची सोय उपलब्ध होईल एवढीच इच्छा व्यक्त करतो थांबतो धन्यवाद